ये गाना फिर भी तुम्हें समझ आ जाएगा, लेकिन अभी मैं जो तुमको गाना सुनाऊंगा लिटरली उसको सुनने के बाद तुम्हारे कानों के साथ साथ तुम्हारे पिछवाड़े का भी पुर्जा हिल जाएगा। What? अरे बस करो बहन, आपकी गाना सुन के मेरे कानों से ऑलरेडी खून निकल चुका है, अब क्या शरीर से प्राण भी निकालोगी? वाह दीदी, आप तो बहुत बढ़िया गा लेती हो। जिस किसी ने ये बात बहन तुझसे बोली है ना, या तो साला या है वो या बहरा है साला। ये सुन के तो मैं पानी भी ना मांगू। ये गाना तो बढ़िया गा लेती है, लेकिन सिर्फ बहरों के लिए।